ब्रांड का कुछ भी प्रॉब्लम नहीं। ठीक है। सरफेक्सल, इंकोरिन सब चलता है। टॉप लोड मैटिक। ठीक है। क्लोज कीजिए। नेक्स्ट, आपको बटन ऑन किया तो ऐसा आ जाता है। कुछ भी मालूम नहीं होगा तो जस्ट ये बटन प्रेस किया तो ऑटोमेटिकली चलता है। ठीक है। मशीन ऑटोमेटिकली घूमता है। ठीक है। कितना कपड़ा है वो स्कैन करता है, बाद में वाटर लेवल लेते हैं, ऑटोमेटिक ले लेगा वो? ऑटोमेटिकली पूरा फ्लेजी लॉजिक। ठीक है। ऑटोमेटिकली रन होता है। बाद में आपको टाइमिंग आके फुल फंक्शन वॉश rinse स्पिन पूरा 38 मिनट्स। ठीक है। ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर लिया इसने? ऑटोमेटिक इतने मिनट में ये पूरा हो जाएगा? 38 मिनट्स। ओके। नहीं, आप प्रोग्राम चेंज करना चाहिए तो किधर है साइकिल। ओके। आपको नॉर्मली नॉर्मल में रहता है बेसिक। ठीक है। नॉर्मल मतलब पूरा मिक्सड क्लॉथ्स। ठीक है। क्विक वॉश वन टाइम यूज करता है ना, वो कपड़ा है। अच्छा, एक बार में धोने है बस, जो वो क्विक वॉश होता है जो एक ही बार में घुमाना है? ऐसा नहीं है, आपको ये में एक बार यूज करता है ना कपड़ा, ये स्टेन्स पूरा अच्छा नहीं अच्छा, रहता है, हाँ वो हाँ कपड़ा है। हाँ, ठीक है। क्विक वॉश में जिसे, हाँ, ज़्यादा गंदे नहीं है, ज्यादा सही कह गंदा रहे नहीं है ना, हैं। ठीक वो है ठीक है। ओके। डिलिकेटेड मतलब आपको नॉर्मल सिंथेटिक क्लॉथ्स आता है, ठीक है। वो उसके लिए। ये शोक एडिशनल शोक ज़्यादा रहता है। शोक ये मतलब नॉर्मल में शोक कम रहता है, ठीक है। शोक ज़्यादा रहता है, गंदा ज़्यादा रहता है। जिंदा का, ठीक है। तो ये वाला चूज करना है उसमें? हाँ। ठीक है। ये ब्लैंकेट ब्लैंकेट हो गया, हाँ। ब्लैंक टब क्लीन मैं बोला ना, इसको खुद को क्लीन करने के लिए, क्लीन सेल्फ क्लीनिंग? सेल्फ क्लीनिंग ये कैसे करने के लिए बोलता हूँ आपको, लास्ट में बताता हूँ। ओके। ये प्लान ये आपका नॉर्मल यूजिंग का प्रोग्राम है। ओके। इधर आपको इंडिविजुअल प्रोग्राम भी रहता है। आपको वॉशिंग चाहिए तो वॉशिंग, नहीं रिंस चाहिए तो रिंस, नहीं स्पिन चाहिए तो स्पिन। हाँ, जैसे मुझे स्पिन करना है केवल। ओके। उतना है 9 मिनट्स। 9 मिनट्स। वॉश एंड रिंस। ओके, स्पिन नहीं करना है? अभी समर टाइम में स्पिन नहीं चाहिए। इतना भी इधर जागा नहीं, जागा रहता है ना, थोड़ा स्पिन तो चाहिए जैसे, तो वो आप कर सकते हैं। यार रिंस में आपको स्पिन होता है सर। हाँ ठीक है। इसमें स्पिन होते हैं, और स्पिन करने के लिए ठीक ठीक है। ये सेपरेट वॉशिंग रिंस। ये स्पिन नहीं किया तो आपको पावर सेव करता है। ओके। नॉर्मल समर टाइम में। समझ गए। ऐसे एक आदमी क्या करता है, मतलब हैंड में वॉश करता है। हाँ। रिंस स्पिन पूरा मशीन में करता है, मतलब वेट ज्यादा रहता है। हाँ समझ गए। वॉश मैंने इंडिविजुअल प्रोग्राम, वॉश हाथ से कर लिया है, रिंस और स्पिन करना है तो इसमें डाल के ये वाला प्रोग्राम चूज कर लेंगे। होता है। ठीक है। ये इंडिविजुअल प्रोग्राम है। ठीक है। ये आपको मंसूर ऐसा आता है, मतलब मानसून। ओके। हाँ, ये इंटरनल टाइम में बारिश आ रहा है ना, हाँ। वो टाइम में आप बाहर जाने के लिए नहीं होता, नहीं है, मतलब नहीं है। ये प्रोग्राम कंप्लीट होने के बाद में आपको कपड़ा का थिकनेस में 15 and 30 मिनट्स। ओके, तो इसमें क्या करेगा, ये रिंस करेगा बस? रिंस नहीं, स्पिन ऑलरेडी हो जाता है, आपको आउट ड्राई करता है। अच्छा, और ड्राई कर। हाँ, स्पिन में 70 to 80% होता है, कपड़ा का थिकनेस का डिपेंड है। ठीक है। इसमें आउट ड्राई करने के लिए 15 to 30 मिनट्स, बारिश आने के टाइम में डालने के लिए नहीं ठीक होता है। इसे प्रेस करते हैं तो क्या आएगा? अभी तो कुछ आना नहीं है। प्रोग्राम सिलेक्शन करना है, 1 मिनट। ओके, 15 मिनट ये बाद में करेगा, इसे 15 मिनट 30 मिनट एक्स्ट्रा करेगा, उसे एक्स्ट्रा ड्राई कर देगा। ठीक है। नेक्स्ट, ये वाटर लेवल ऑटोमेटिकली रहता है, आपको चाहे तो सेलेक्ट भी कर सकते हैं इंडिविजुअली। ओके। ये प्रोग्राम है, ये आपको यूज करता है ना, वो है। ठीक है। नेक्स्ट में मेंटेनेंस बोला ना, ये कंपलसरी रहता है। आपको 2 टाइप आता है, आपको सॉफ्टनर भी आता है, डिस्कल भी आता है। सॉफ्टनर लगाया तो आपको पाउडर नॉर्मल मैटिक पाउडर यूज करता है ना, वो पाउडर 1 कूप डालना पड़ता है। ठीक है। 1 कूप। नेक्स्ट आपको ये 25 वॉशेस बाद में आपको क्लीनिंग पाउडर अलग आता है, ये हाफ पैकेट डालना पड़ता है। ठीक है। सॉफ्टनर लगाए तो, सॉफ्टनर नहीं लगाए तो आपको वॉशिंग के लिए इधर हार्ड वाटर हेवी है, हार्ड वाटर है, डायरेक्ट बोरवेल का पानी है यहाँ पे, आप समझ गए। इधर आपको नॉर्मल 2 to 2.5 कप स्पून डालना पड़ता है, ठीक है, नॉर्मल वॉशिंग के लिए। नॉर्मल वॉशिंग के लिए। नेक्स्ट आप ड्रम क्लीन करता है ना, इसमें क्लीनिंग पाउडर बोला ना, वो फुल पैकेट डालना पड़ता है। वो कहाँ से आएगा? 15 मिनट्स। मार्केट में मिलता है? मार्केट में नहीं मिलता है, सर्विस सेंटर में लेना पड़ता है। अच्छा, वही पूछ रहा हूँ मैं इसलिए। आपको दिखा रहा हूँ। हाँ। मतलब ये टॉप लोड मैटिक यूज करता है ना, वो है। अच्छा, ये फिल्टर है एक तरीके से? हाँ, ये फिल्टर है। ओके। हाँ, और ये क्लीनिंग पाउडर है। ये 15 वॉशेस के ऊपर फुल पैकेट डाल के क्लीन करना पड़ता है। अच्छा, 15 वॉश हो जाएंगे तो उसके बाद उसके बाद करना है।
15 वॉशेस को, एवरी 15 वॉशेस करना पड़ता है। ओके। ये यूज़ किया तो आपको 8 to 10 साल तक मशीन कुछ भी नहीं होता है, प्रॉब्लम नहीं आता है, नहीं तो बार बार प्रॉब्लम आता रहता है। ये कितने का है? बहुत कॉस्टली लिखा हुआ है। ये 5 साल तक चलता है। नहीं, व्हाट इज द प्राइस? 1800। अरे वो सही, टू कॉस्टली एक्चुअली। 5 years तक चलता है। 5 नहीं, years वो तक ठीक है। मतलब आपको 2 कूप 2.5 कूप डालना पड़ता है, वो 1 कूप है। आपको मंथली 2 पैकेट सेव करता है। मंथली 2 पैकेट मतलब ईयरली कितना आता है? पानी वैसे तो क्लियर ही है यहाँ पे, मैंने चेक किया था, पानी तो क्लियर ही है। नहीं है सर, हार्ड वाटर। हार्ड होगा हाँ। हार्ड वाटर है। इधर अपार्टमेंट में किधर भी सजापुर स्टार्टिंग तो उधर तक बोर वाटर है पूरा। अभी बोर वाटर एक ही बोर का नहीं रहता है, टैंकर से आता है। टैंकर्स का एक नहीं, टैंकर का नहीं है हमारे यहाँ पे। टैंकर का जब गर्मी होता है ना ज़्यादा, समर है सर, हाँ समर जब आएगा तो वहाँ टैंकर से लाना पड़ेगा, वो बताया उसने। मालूम है। हाँ। ये एरिया में काम कर रहा हूँ मैं, उनको मालूम है। वो किधर पानी सही रहता है? HSR में ठीक है? HSR में ठीक है सर, HSR में कावेरी वाटर आता है। हाँ, मिक्सर कावेरी वाटर, उधर भी आपको 2 to 300 TDS आता है। मुझे याद नहीं रहेगा इसलिए मैंने रिकॉर्ड किया है। प्रॉब्लम नहीं। हाँ नहीं, फर्स्ट टाइम हम इसको चला रहे हैं ना, मैंने यूज़ नहीं किया है कभी। कुछ भी प्रॉब्लम डाउट हम डायरेक्ट ये चलाओ और फिर नॉर्मली अपना सारे वॉश हो जाएगा। चलो ठीक है, थैंक यू।